मेरा नाम आरती ठकराल है। मुझे पिछले 7-8 साल से बहुत खांसी है। मैं इतनी खांसती हूँ कि मैं रात को सो नहीं पाती थी, इतनी परेशान थी। मैंने बहुत सारी एलोपैथिक दवाइयाँ ली, लेकिन मुझे उस चीज़ से थोड़ा टाइम 2-4 दिन आराम मिलता है, 10 दिन आराम मिलता है, फिर वापस से वही प्रॉब्लम कंटिन्यू रहती है। मतलब ये जड़ से ख़त्म नहीं हो पा रही थी। मैंने डॉक्टर राकेश यादव जी से, बालाजी होम्योपैथिक से दवाई स्टार्ट की है। पिछले 1 महीने से कंटिन्यू हूँ मैं इस मेडिसिन में, लेकिन मुझे 10 दिन के बाद ही इतना रिलैक्स मिला कि मैं एकदम, मुझे ऐसे लगता है कि प्रॉब्लम जड़ से निकल गई है और मुझे एक बार भी सिंपल में भी खांसी नहीं आती है। सो आई एम हैप्पी विद दिस ट्रीटमेंट।